कमाल के कंस्ट्रक्शन टूल्स। पहला, क्यूबर रोलर। इस मशीन को सड़कों के किनारे बनी नालियों को बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें कई किलोमीटर लंबे नालियों को बनाने का काम बहुत ही आसान हो जाता है और काफी सारा समय भी बच जाता है। इसमें कुछ लोग बस आगे की तरफ सीमेंट को डालते जाते हैं और ये मशीन खुद पर खुद ही नालियों को बनाकर तैयार कर देती है। दूसरा, मैक्स रिपर। घर बनाने के बाद उसमें वायरिंग के लिए दीवारों में छेद करना काफी मुश्किल और समय खपत होने वाला काम होता है, पर वहीं ये छोटी सी मशीन इस काम को बहुत ही आसानी से और कुछ ही मिनटों में कर देती है और बड़े बड़े घरों में वायरिंग का काम बहुत ही आसान हो जाता है।